आप हमारे स्टूडियो से ये सायरन की आवाज सुनिए। फिर से सुनिए, मैं आपको कुछ और सुनाना चाहता हूं। देखिए, अगर ये सारे दिन आपके टीवी पर बजता रहे तो देखिए आपको कैसा लगता है। एक बार फिर देखिए। अब आप बताइए, क्या आप युद्ध की खबरों को इस तरह के एयर रेड सायरन के साथ लगातार सुनना चाहेंगे? क्योंकि जब भी आप इस सायरन की आवाज को सुनते हैं तो आपको यही लगता है कि आपके आसपास कोई इमरजेंसी की स्थिति है, कोई आपातकाल की स्थिति है, और आप तुरंत सावधान और सतर्क हो जाते हैं और पैनिक में भी आ जाते हैं, घबरा भी जाते हैं। न्यूज सुनने के दौरान एक अजीब सी घबराहट होने लगती है। लेकिन हमारे देश के कुछ न्यूज चैनल्स आजकल ऐसे ही सायरन बजा बजाकर अमेरिका और ईरान के युद्ध की खबरें आपको दिखा रहे हैं, और उनकी खबरों को देखकर ऐसा लगता है मानो युद्ध अमेरिका और ईरान के बीच नहीं, बल्कि भारत और किसी दूसरे देश के बीच हो रहा हो। और युद्ध इस समय तेहरान में नहीं हो रहा, टेल अवीव में नहीं हो रहा, युद्ध आपके मोहल्ले में, आपके आसपास, आपके घर के आसपास कहीं पर हो रहा है। ये जो सायरन की आवाज है, ये आपके घर की खिड़की से आ रही है। भारत दुनिया का शायद ऐसा पहला देश बन गया है जिसने इसी सायरन वाली खबरों की वजह से अपने देश के न्यूज चैनल्स की टीआरपी पर 4 हफ्ते के लिए रोक लगा दी है। भारत सरकार ने आज एक आदेश जारी किया है जिसमें लिखा है कि इजराइल और ईरान के संघर्ष की खबरें दिखाते समय कुछ न्यूज चैनल्स अनावश्यक सनसनीखेज और अटकलों पर आधारित खबरें दिखा रहे हैं। इससे आम लोगों में डर और घबराहट फैल सकती है, खास तौर पर उन लोगों में जिनके परिवार या दोस्त उन इलाकों में रह रहे हैं। इसलिए सरकार ने ब्रॉडकास्ट ऑडियंस रिसर्च काउंसिल यानी बार्क को निर्देश दिया है कि वो न्यूज चैनल्स की टीआरपी का डेटा तुरंत रोक दें, न्यूज चैनल्स की टीआरपी की रिपोर्टिंग बंद कर दें और टीआरपी को रिलीज ना करें, क्योंकि बार्क टीवी चैनल्स की टीआरपी यानी टेलीविजन रेटिंग पॉइंट को मापने का काम करने वाली भारत की एकमात्र संस्था है। और ये जो रोक है ये 4 हफ्तों तक लगाई गई है, और इसमें कहा गया है कि अभी शुरुआत में 4 हफ्ते तक और उसके बाद until further directions whichever is earlier।